एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आज का जो हमारा थर्ड डे का व्लॉग है, आज हम लोग काफ़ी लेट से उठे हैं क्योंकि रात को इतना ज़्यादा लाउंजेस एक्सप्लोरिंग एंड स्ट्रोलिंग ऑन द स्ट्रीट्स हो गया था दैट वी वोक अप अराउंड 12। सो आज जो है, आज लेट से हमारा दिन स्टार्ट हुआ है, बट टुडे वी विल बी कवरिंग दुबई मॉल एंड द फाउंटेन शो जहाँ पे बोटिंग होती है, एंड एक बर्ड शो एंड डॉल्फिन शो। तो अभी हम लोग बस वहीं पर जा रहे हैं एंड ये है मेरा होटल जो कि मैंने आपको दिखाया था अपने लास्ट ब्लॉग में। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले बर्ड शो देखने, जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। सो लेट्स गो। सो दिस इज़ हाउ द होल पार्क लुक्स लाइक। ये जो है, ये क्रीक गेट है जहाँ से ये एंटर होता है। अभी हम लोग का बर्ड शो होगा, उसके बाद हमारा डॉल्फिन शो जो है तो 6:30 से है। हर शो की दिन में 2 टाइमिंग्स ही होती है। ये जो दिखा, ये है दुबई का डॉल्फिन एरियल, जो कि राइट साइड में है, जो कि 6:30 बजे शो होगा। एंड ये जो है, ये बर्ड शो है। Sultana, pedal, big boy. We're gonna go one more round. Remember, when we talk about the Macau family, we have 16 species of macaws in the world living right now. This one's our third number, gold and blue. Take it together, one more round. Thank you to the joy. Beautiful. Okay, friends, we're gonna go back to Miss M. Miss M, I want you to give me a number between 1 to 5. Any number. 3. Magic show. I want one more number. Lady, make it higher. 7. Now kids and DJ, I'm gonna challenge you. 3 plus 7 is equal to what? 37. What? Kids, who can tell us 3 plus 7 is equal to what? 11? 10. Sure, huh? 100%? Okay, so we're gonna mix up all the numbers. Let's see if the little boy there is right. 3 plus 7 is equal. We will find out now. Let's go. All right, he's got number 1. Let's see what's the next number. What? Clap it up, everybody. Number 10 is the right answer, Mario. I like. Yes, I know we all are right. 10 is the right all set together for it. ओके, तो बर्ड शो के बाद अभी हम लोग आए हैं द फेमस दुबई फ्रेम के पास। तो जो मैं आपको व्यू दिखा रही हूँ, दिस इज़ द दुबई फ्रेम एंड अभी मैं आपको पीछे से पूरा व्यू दिखाती हूँ। एंड एक्चुअली हम लोग उसके अंदर नहीं जा रहे हैं, हम लोग बस यहाँ का व्यू बस इंजॉय करेंगे। एंड आपको व्यू मैं पूरा स्केप में दिखाती हूँ। ये जो एक वॉकिंग पैड है, वहाँ पे हम लोग वॉक कर रहे हैं एंड फिर मैं अभी आपको दिखाती हूँ।